हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो एंड मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का दोस्त और आप लोगों लेके एक नया और काफ़ी मज़ेदार सा वीडियो है। आज के वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि डॉबरमैन जो क्या खाता है। और गाइस देखो अब आपको क्या लेना है, आप खा लो, आपको चपाटी लेना है, 3 चपाटी लेना है। और गाइस ये पेडिग्री का जो आप देखो जो पेडिग्री का है वो आप डॉबरमैन को खिला सकते हो। देखो गाइस ये है चिकन विथ चंक्स इन ग्रेवी। गाइस ये आपको डॉबरमैन को खिलाना है। गाइस देखो ये डॉबरमैन है अपना। गाइस अगर कभी भी आप डॉबरमैन लोगे तो गाइस ये आप खाना खिलाओगे। अगर आपके पास नहीं होगा तो आप चपाती भी खिला सकते हो। तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करना मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने के लिए सबसे पहले। बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करना मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने के लिए सबसे पहले। मैं मिलता हूँ और एक वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।